फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज की इस वीडियो में हम लोग वेंटिलेटर से जुड़े एक इतने इम्पॉर्टेंट पॉइंट के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आपके जॉब के इंटरव्यू में प्लस एग्जाम्स में प्रैक्टिकल वाइवा हर जगह पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर वॉच करिएगा, देखिएगा, तभी आप सब कुछ अच्छे से समझ पाएंगे। तो सबसे पहले समझते हैं कि वेंटिलेटर होता क्या है। तो आपने कोविड के टाइम में, अभी तो कोरोना ज़्यादा दिन गए हुआ नहीं है, तो आपको याद होगा कि उस टाइम कितने लोग मर रहे थे। क्यों? तो उनको ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा था, सांस लेने में दिक्कत हो रही थी। तो मेनली वेंटिलेटर क्या था? तो वेंटिलेटर एक मशीन था जो कि उनको सांस लेने में जो दिक्कत हो रहा था उसमें उनको आराम दिला रहा था। ठीक है, यानी एक ऐसा मशीन जो कि ऑक्सीजन प्रोवाइड करेगा, ऑक्सीजन आपके फेफड़े में डालेगा। ठीक है, और फेफड़े से कहाँ जाएगा? हमारे ब्लड में, हमारे खून में फैलेगा। और वैसे क्या होगा? तो ऑक्सीजन हमारे शरीर में आएगा और जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो हमारे शरीर से बाहर जाएगा। तो मेनली वेंटिलेटर का आप काम समझ गए कि एक मशीन है, अगर जिसको सांस लेने में दिक्कत होती है, रेस्पिरेटरी फेल्यूर होता है, यानी श्वसन तंत्र से जुड़ी कोई बीमारी होती है, तो उसमें वेंटिलेटर का ज़रूरत पड़ सकता है। तो जिसको सांस लेने में दिक्कत है उनको जब नॉर्मली हम नहीं कंट्रोल कर पाते हैं, उनको मैनेज नहीं कर पाते हैं, तो वेंटिलेटर पे रखा जाता है और उनको ऑक्सीजन दिया जाता है। ठीक है, उनके फेफड़े को ऑक्सीजन प्रोवाइड करेंगे, बॉडी में ऑक्सीजन का लेवल मेंटेन होगा, हमारे ब्लड में ऑक्सीजन की नीड होती है। तो इस तरीके से वेंटिलेटर मशीन के थ्रू ऑक्सीजन दिया जाता है मरीज को, और उनकी जो सांस लेने की दिक्कत है उसको मैनेज किया जाता है। ठीक, यहाँ तक आप समझ गए। अब क्या है कि ये जो मशीन है उसका दो तरह से यूज कर सकते हैं, कि इन्वेजिव, एक नॉन इन्वेजिव। इन्वेजिव में क्या होता है कि नाक के थ्रू या फिर मुंह के थ्रू एक ट्यूब डाल देते हैं। ठीक है, और वेंटिलेटर मशीन से सर्किट्स होते हैं, ट्यूबिंग उससे अटैच कर देते हैं। वो हो गया क्या? इन्वेजिव। एक होता है नॉन इन्वेजिव, यानी घर में किसी को सांस लेने में दिक्कत हो रहा है या फिर हॉस्पिटल में तो मास्क लगा दिए ऊपर से, तो उसका क्या है? वो नॉन इन्वेजिव है। ठीक है, एक इन्वेजिव एक नॉन इन्वेजिव। तो इतना बेसिक आप जान गए। इसके कुछ स्टेज होते हैं, ट्रिगर स्टेज और भी स्टेजेस होते हैं, उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। सारे स्टेजेस को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो इसमें हम लोग समझ लेते हैं ये सारे मोड्स के बारे में। तो सबसे पहला जो मोड है वेंटिलेटर का, कोई भी पहले दूसरे नंबर पे आ सकता है, यहाँ पे मैंने अपने अकॉर्डिंग नंबरिंग कर रखी है। ठीक है, तो सबसे पहला जो है वो है CMV, यानी कंटिन्यूअस मैंडेटरी वेंटिलेशन। तो क्या? तो कंटिन्यूअस मैंडेटरी वेंटिलेशन। ठीक है, पहला मोड आप याद कर लीजिए, कंटिन्यूअस मैंडेटरी वेंटिलेशन। दूसरा है SIMV, यानी सिंक्रोनाइज्ड इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन। तो क्या? तो सिंक्रोनाइज्ड इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन, दूसरा मोड याद हो गया। तीसरा है CMV, यानी कंट्रोल्ड मैंडेटरी वेंटिलेशन कह सकते हैं, या फिर कह सकते हैं कंट्रोल्ड मोड वेंटिलेशन। CMV का याद हो गया, कंट्रोल्ड मोड वेंटिलेशन। नेक्स्ट है PSV, यानी प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन। तो क्या? तो प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन। उसके बाद नेक्स्ट मोड है ड्यूल मोड वेंटिलेशन। तो ड्यूल मोड वेंटिलेशन में आपका मेन जो अभी करेंट टाइम में, जो भी प्रेजेंट टाइम में यूज हो रहा है, वो है PRVC, प्रेशर रेगुलेटेड वॉल्यूम कंट्रोल। तो क्या? तो प्रेशर रेगुलेटेड वॉल्यूम कंट्रोल अभी प्रेजेंट टाइम में ज़्यादातर यही मोड यूज होता है। ठीक, तो अभी लाइट कटा हुआ था फिलहाल, तो थोड़ा सा इश्यू हो गया, क्योंकि जिस रूम में मैं ये लेके आई हूँ बोर्ड, उस रूम में मेरे यहाँ पे इन्वर्टर का कुछ ये नहीं है, तो आप लोग थोड़ा मैनेज कर लीजिए। अब लाइट आ गया, अच्छे से दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट जो हमारा मोड है, थोड़ा सा फिर से रिवाइज कर लेंगे अगर ऊपर अच्छे से नहीं दिखा होगा तो। ठीक, तो अब हमारा जो नेक्स्ट मोड है वो है इन्वर्स रेशियो वेंटिलेशन। तो इन्वर्स रेशियो वेंटिलेशन को अगर हम लोग शॉर्ट में कहें तो IR भी कह सकते हैं। क्या? तो इन्वर्स रेशियो वेंटिलेशन। नेक्स्ट हमारा मोड है PAV। तो PAV का क्या होता है? तो प्रोपोर्शनल असिस्टेड वेंटिलेशन। क्या? तो प्रोपोर्शनल असिस्टेड वेंटिलेशन। नेक्स्ट है HFV, हाई फ्रीक्वेंसी वेंटिलेशन। एक होता है हाई फ्रीक्वेंसी जेट वेंटिलेशन। ठीक, तो ये भी याद कर लीजिए, हाई फ्रीक्वेंसी वेंटिलेशन। एक जगह आपको कहीं पे मिलेगा हाई फ्रीक्वेंसी जेट वेंटिलेशन। नेक्स्ट है नावा, NAVA, न्यूरली एडजस्टेड वेंटिलेशन असिस्ट। क्या? तो न्यूरली एडजस्टेड वेंटिलेटरी
असिस्ट, यहाँ पे दिख नहीं रहा होगा, न्यूरली एडजस्टेड वेंटिलेटरी असिस्ट, ये इतना आप फुल फॉर्म याद कर लीजिए, प्लस में ये जो नो वेंटिलेशन है उसको याद कर लीजिए। CMV कंटिन्यूअस मैंडेटरी वेंटिलेशन, SIMV सिंक्रोनाइज्ड इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन, CMV कंट्रोल्ड मोड वेंटिलेशन, PSV प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन, ड्यूल मोड वेंटिलेशन में PRVC प्रेशर रेगुलेटेड वॉल्यूम कंट्रोल, इन्वर्स रेशियो वेंटिलेशन IRV, PAV प्रोपोर्शनल असिस्टेड वेंटिलेशन, HFV हाई फ्रिक्वेंसी वेंटिलेशन, NAVA NAVA न्यूरली एडजस्टेड वेंटिलेटरी असिस्ट। तो ये सारे मोड हैं। अब हम देखें तो कंट्रोल्ड मोड वेंटिलेशन को इंटरमिटेंट पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन के नाम से भी जानते हैं। तो ये सारे जो मोड हैं वो आप नोट कर लीजिए, याद कर लीजिए। इसके बारे में डिटेल में और सारी चीज़ें हैं, तो अगर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हैं कि आपको एक एक पूरे मोड के बारे में डिटेल में जानना है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करिए। तो ये बेसिक सा जो भी मोड था, आपका इंटरव्यू देने जाएंगे वो मोड पूछेंगे, आप अगर रटे हैं याद किए हैं तो फटाफट बता दीजिएगा, तो फायदा हुआ ना। तो इसी तरीके से इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। चैनल पे नए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको सारी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स मिलती रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। बाय।